ये देखिए दोस्तों, डोरेमोन आपके सामने हाजिर है। ओ वेरी नाइस। देखिए यहाँ पर जेसीबी आ चुकी है। अब यहाँ पर रेत भरेगी। ओ माय गॉड, देखो तो कितनी अच्छी तरीके से ये काम कर रही है। वेरी नाइस। देखो दोस्तों, यहाँ पर ये ऑटो आ गया। अब सवारी ढोने के लिए तैयार है। यहाँ पर देखिए घास को गाय, खरगोश, बैल सभी घास को चर रहे हैं। वेरी नाइस, कितनी अच्छी बात है। यहाँ पर देखिए हरियाली भी आपको देखने को मिलेगी। और दोस्तों यहाँ पर ट्रैक्टर और ट्राली पे खरगोश सवार होके जा रहा है। ट्रररर, ट्रररर, ट्रररर। यहाँ पर देखिए खरगोश चलता हुआ और यहाँ पर आके रुक गया। और ये देखिए गाय यहाँ पर कितनी बेहतरीन तरीके से अपना प्रदर्शन दिखा रही है। और दोस्तों यहाँ पर ये जीप आ चुकी है जो बहुत ही फास्ट तरीके से भागती है। और यहाँ पर ये हाथी देखिए मिट्टी में किस तरह अपने आप को छुपा लेता है। और यहाँ पर ये देखिए आपके सामने जिराफ। और यहाँ पर ये देखिए डायनासोर निकल कर आ चुका है। अभी आपको जिराफ भी देखने को मिलेगा। यहाँ पर तोता, ट्यां, ट्यां, ट्यां। देखो यहाँ पर और भी सारी चीजें हैं जो खुद को छुपा बैठी हैं। यहाँ पर देखिए एक गाड़ी जो कलाबाजी खाती है और बहुत ही बेहतरीन गाड़ी है ये दोस्तों। वेरी नाइस, कितनी अच्छी गाड़ी है। और यहाँ पर देखिए चूहा खुद को बिल में छुपा के बैठा था दोस्तों। ओ माय गॉड, ये क्या है? अरे ये देखिए यहाँ पर रनिंग वाली गाड़ी आ गई, फास्ट गाड़ी। और यहाँ पर ये देखिए ट्रैक्टर खुद को अपने आप को छुपा के बैठा है बच्चों। ओ माय गॉड, कितने अच्छे तरीके से चल रहा है। यहाँ पर ये देखिए पुलिस इन सारी चीजों को खोद कर निकाल रही है। और यहाँ पर ये बैल खुद की बैलगाड़ी को लेकर जाता हुआ। ये देखिए यहाँ पर पंखों वाला हेलीकॉप्टर कितनी तेजी से ये भाग रहा है। अब ये आसमान में उड़ जाएगा। और यहाँ पर देखिए इसके बाद ये काफी सारे खिलौने आपको हेलीकॉप्टर, साथ में यहाँ पर गाय भी देखने को मिल जाएगी दोस्तों। वेरी नाइस, वेरी नाइस। ये देखिए यहाँ पर डोरेमोन ढोलक बजाते हुए टंग टडंग डिंग टिंग डिंग डिंग। यहाँ पर ये हेलीकॉप्टर पे बैठ के अभी सारे लोग जाएंगे। और देखिए जंगल में कितने सारे यहाँ पर आपको तोते, गाय, डोरेमोन, हेलीकॉप्टर। और ये देखिए अब ट्रक आ गया है जिसमें सारी रेत भर के जाएगी। और ये ट्रक फिर सब कुछ उठा कर ले जाएगा। देखिए ना, वेरी नाइस, कितनी अच्छी बात है। यहाँ पर देखिए ये हरी घास को चर रहे हैं। वहीं पर कबूतर ने आकर इन सबको रोक दिया है। और बीच में ये देखिए भालू पहुंच चुका है। अब सारे घबरा कर भागेंगे जानवर। इधर गाय, खरगोश सभी हरी घास चर रहे हैं। वेरी नाइस, वेरी नाइस। यहाँ पर देखिए खुशी से झूम उठा। तड़ा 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 तड़ा। ये पुलिस यहाँ पर आ चुकी है अपनी गाड़ी लेकर। और देखिए दोस्तों यहाँ पर काफी सारी गाड़ियां खड़ी हैं। यहाँ पर किट्टी पार्टी चल रही है। और ये बस देखिए दोस्तों, काफी सारे आपको खिलौने देखने को मिलेंगे। वेरी नाइस, वेरी नाइस। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वीडियो आपको अच्छी लगी तो मिलते हैं अगली वीडियो में नेक्स्ट जानकारी।